हेलो एवरीवन। अगर आपके घुटने से कट कट की आवाज़ आती है, जैसे ही आप चलते हैं घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, घुटनों का ग्रीस खत्म हो गया है, तो मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा रामबाण घरेलू उपाय लेकर के आई हूँ। अगर आप इसे कुछ दिन लेंगे तो आपके घुटनों का दर्द पूरे तरीके से बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। ये बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है फ्रेंड्स। तो आपके जैसे घुटने में चलने फिरने में बहुत ज़्यादा आपको परेशानी होती है, आप जीने पर भी नहीं चढ़ पाते हैं, तो एक बार इस नुस्खे को ज़रूर आजमाइएगा फ्रेंड्स। एक बार करके देखिएगा, क्योंकि इसको मैंने खुद आजमाया है तभी आपके सामने शेयर किया है। क्योंकि मेरे घुटनों में भी बहुत ज़्यादा दर्द रहता था और मैंने इसे एक हफ्ता ले करके देखा है। एक हफ्ते में मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ है, तो मैंने सोचा कि ये वीडियो आपके सामने ज़रूर शेयर करूँगी। तो आपको करना क्या है, आपको लेने हैं मखाने। मखाने आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएंगे। मखानों में प्रचुर मात्रा में कैल्शियम होता है। ये हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है और हमारे जो घुटनों में दर्द रहता है उसे दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मददगार होता है। इसमें जो ये मखाना होता है, मखाने में फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। कैल्शियम प्रोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है इसमें। तो ये हमारी हड्डियों को मजबूत बनाने के साथ साथ हमारे दर्द को भी दूर करता है। जैसे हमें जोड़ों में दर्द रहने लगता है, कमर में दर्द रहता है बहुत ज़्यादा, तो आप ये जो मखाने हैं इनको बनाने का मैं आपको तरीका बताऊंगी कि इन्हें आपको कैसे रोस्ट करना है। तो सबसे पहले आपको गैस पर एक कढ़ाई रख देनी है और इसमें आपको शुद्ध देसी घी डालना है। तो फ्रेंड्स, घी हमें ज़्यादा मात्रा में नहीं डालना है, हमें इनको डीप फ्राई नहीं करना है। बस आपको एक छोटी चम्मच घी की इसमें डाल देनी है और जब ये घी गरम हो जाए, अच्छे से मेल्ट हो जाए, उसके बाद आप इसमें 250 ग्राम के करीब मखाने डाल दीजिएगा। तो मैंने 250 ग्राम मखाने लिए हैं फ्रेंड्स। 250 ग्राम मखानों को मैं एक साथ अच्छे से भून करके रख लेती हूँ और इन्हें हमें इस घी में अच्छे से भून लेना है, चलाते हुए इन्हें बिल्कुल आपको एकदम कुरकुरा बना लेना है। ये बहुत ही अच्छे बन जाएंगे, बिल्कुल ऐसी बन जाती है, बहुत ही टेस्टी नमकीन की जैसी लगती है। तो आप अगर नमकीन खाते हैं बाहर की, तो नमकीन आपको बिल्कुल बंद कर देनी है और नमकीन की जगह आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपके घुटनों में जो दर्द रहता है वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। क्योंकि खासकर जो लेडीज होती हैं उनको बहुत ज़्यादा दर्द होता है और वे पूरे परिवार का ध्यान रखते रखते अपना ध्यान रखना भूल जाती हैं। तो आप हमेशा इस तरह से ये घर में बना करके रखिएगा और आपको एक कटोरी ये मखाना खाना है फ्रेंड्स, और देखिएगा आपके घुटनों का दर्द कितनी जल्दी बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो इन्हें अच्छे से भून करके हमें रखना है फ्रेंड्स। इसे हमें किस टाइम लेना है और कैसे लेना है, ये सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स मैं हेल्थ से रिलेटेड ऐसी वीडियो रोज़ अपने चैनल पर लेकर आती हूँ। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आपके पास मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी और आप इस तरह की वीडियो से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इनको अच्छे से भून लेना है, जब तक ये अच्छे से कुरकुरे नहीं हो जाते हैं तब तक आप इसको ऐसे भूनते रहिएगा। और भून करके फ्रेंड्स आपको इसमें थोड़े से मसाले ऐड करने हैं। मसालों में हमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डालना है, बस हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे फ्रेंड्स, थोड़ी सी हम इसमें काली मिर्च डालेंगे। तो ये मैंने काला नमक लिया है, तो आप इसमें काला नमक डालें या फिर आप सेंधा नमक डालें। और ये थोड़ी सी मैंने इसमें काली मिर्च डाल दी है, थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला डाला है। बस हमने 3 चीज़ डालनी है इसमें और मिला दीजिए अच्छे से। बहुत ही टेस्टी चटपटी हमारी चाट बन जाती है, क्योंकि जो मैंने इसमें काली मिर्च डाली है उससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्टी चटपटा स्वाद आता है। तो ये आप अपने घुटनों के दर्द को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से ये रेसिपी बना करके। तो इनको अच्छे से मैंने मिला दिया है और इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद फ्रेंड्स आप किसी कंटेनर में भर कर को इसको रख दीजिएगा, जिससे इसमें हवा बिल्कुल ना लगे और ये बिल्कुल ऐसा ही करारा बना रहेगा। तो आप जब भी चाय वगैरह पिए तो एक कटोरी मखाना लीजिएगा फ्रेंड्स, और आपको एक गिलास दूध लेना है या आप एक कप चाय लेंगे तो आपका जो घुटनों का दर्द है धीरे धीरे बिल्कुल
खत्म होता चला जाएगा। 1 हफ्ते के अंदर आपको फ़ायदा लगना शुरू हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी मखाना बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आप अपने घुटने के दर्द को बिना दवाई खाए, बिना डॉक्टर के पास जाए इस मखाने से बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। एक बार इसे ज़रूर आजमा करके देखिएगा, आपके घुटनों का दर्द भी दूर होगा और आपके जोड़ों का दर्द भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये बहुत ही अच्छा आजमाया हुआ घरेलू उपाय है फ्रेंड्स, आपको इससे बहुत ही ज़्यादा फायदे लगने वाले हैं। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। और अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि और भी इस वीडियो का फ़ायदा ले सकें। तो अब मिलते हैं अगली नई वीडियो में अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सबको मेरी नमस्ते। थैंक्स फॉर वॉचिंग।